गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक। सो थाउजेंड्स ऑफ आवर सब्सक्राइबर्स आर नाउ ऑलरेडी एम्प्लॉयड इन बैंक्स। नाउ देयर बेसिक क्वेरी इज, सर व्हाट नेक्स्ट, व्हाट टाइप ऑफ कोर्सेज कैन हेल्प अस इन प्रमोशन। सो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कोर्स इन बैंकिंग इज JIB एंड CIB। द मोमेंट यू ज्वाइन बैंक, Thereafter, you can register yourself by visiting the mobile app of IIBF or visiting their website iibf.org.in. Then, whenever exams are happening, you are getting updates. You can apply for the exam and appear in the forthcoming examination. For preparation of examination, you should have good study material. Some books are recommended by the institute, and I have also come across a very good course which is in shape of slides and videos. I am providing link in the description box. You can also subscribe to this course. It is reasonably priced, and the faculty is a banker who is having very good knowledge in banking. So you can rely on these videos and prepare. And in past, the people, those have already taken this course, they could perform very well in the examination. The course you can subscribe even before joining, because you can start preparation from the right earnest as now SBI Junior Associate joining is happening. So you will be joining on 25th, but still there are 10-15 days in between. You can join the course, start reading the material, and on joining of your bank, you can register with IIBF and thereafter appear in the first available examination. Then there are thousands of other candidates. Those have already joined the banking recently. They can also join this course and take advantage of this course. Now, another question comes in our mind, why we should do JIB, CIB? What is the advantage of this? The first and foremost advantage is most people, those are selected in banking, they are not having banking, financial and economic knowledge. So by pursuing this course, you are able to acquire financial knowledge, banking knowledge and economic knowledge. And that helps you in performing your duties diligently and in a very, very efficient manner. Second advantage is monetary. On completion of this course, a clerk get 1,550 rupees extra per month, and an officer gets around 2,300 rupees per month extra at the beginning of scale. So if we calculate the overall impact of this course spanning over the career of 30 or 35 years, you can see around 30,000 rupees per annum for officer multiplied by 30, around 9 lakh rupees or even 90 lakh rupees in the career. So by passing a course, you are getting lot of extra money as compared to your counterparts. And then another advantage is, in every promotion, you are getting preference over non-CIB, JIB candidate. In some of the banks like State Bank, you become around 3 years earlier eligible for the promotion from clerk to officer. Say normally it takes 6 years to be eligible if you have not done CIB, JIB. With CIB, you are eligible after 3 years. With JIB, you are eligible after 4 years. In other banks also, a preference is given if you have done CIB, JIB, you become eligible early. So start reading the material from day one, enroll as early as you can. That means on joining only you can enroll. So the moment you join, thereafter you enroll and take benefit of this. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे। हजारों हमारे सब्सक्राइबर्स हैं जो आज बैंकिंग में नौकरी कर रहे हैं और नौकरी ज्वाइन करने जा रहे हैं। उनके मन में एक प्रश्न आता है कि सर अब क्या करें, क्या हमारा करें कि जिससे हमें फायदा होगा। तो बैंकिंग में एक बहुत अच्छा कोर्स है जिसको करने से आपको पूरे बैंकिंग कैरियर में फायदा मिलता है।
अब उस फायदे को हमने कैसे उठाना है, उसको उठाने के लिए हमने क्या करना है, iibf.org.in वेबसाइट है, वहां चले जाइए, रजिस्टर कर लीजिए, या iibf की मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए, रजिस्टर कर लीजिए। रजिस्ट्रेशन बैंक ज्वाइनिंग के बाद कर सकते हैं, दैट मीन्स आप ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, आप इमीडिएटली रजिस्टर कर लीजिए, और अभी ज्वाइनिंग होने वाली है तो ज्वाइनिंग के इमीडिएटली बाद इसको रजिस्टर कर लीजिए। 1500 रुपये प्लस GST इसके चार्जेज हैं। इसके बाद जैसे ही आप ज्वाइन कर लेंगे, आप मेंबर बन जाएंगे, आपको अपडेट्स आएंगे, जो फर्स्ट अवेलेबल एग्ज़ाम है उसमें आप अपीयर हो जाइए। एग्ज़ाम की कैसे तैयारी करनी है, उसमें बुक्स भी रिकमेंडेड है और अच्छे कोर्स भी हैं। एक कोर्स मैं रिकमेंड करता हूँ जिसकी मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दी है, इसको सब्सक्राइब कर ले, रीजनेबली प्राइज्ड है, बैंकर के द्वारा बनाए हुए एक्सपीरियंस बैंकर है, और जिन लोगों ने इसको इस्तेमाल किया है उनको काफ़ी मदद मिली है JIB पास करने में, तो इसको आप ले लीजिए। और इसको तो अगर अभी आपने ज्वाइन नहीं किया तो तब भी अभी ले सकते हैं, क्योंकि जो जब तक मान लीजिए आप स्टेट बैंक जूनियर एसोसिएट में पास हुए हैं, 25 की ज्वाइनिंग है, कोर्स अभी से ले लीजिए, ये 10 दिन में भी पढ़ लीजिए, और जैसे ही आप ज्वाइन करें उसके अगले दिन ही आप रजिस्टर कर लीजिए IIBF पे, और फर्स्ट अवेलेबल एग्जाम आप देने में कामयाब हो जाएंगे और पास भी कर लेंगे। फायदा क्या है, क्यों करें JIB, क्यों करें CIB? सबसे पहली चीज़ यह है, अधिकतर लोगों को बैंकिंग, फाइनेंस, इकोनॉमिक्स की नॉलेज नहीं है, नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से लोग आते हैं, तो ये कोर्स करने से आपकी नॉलेज बहुत अच्छी हो जाएगी बैंकिंग की, फाइनेंस की, इकोनॉमिक्स की। और उसका क्या फ़ायदा होगा, जो आप काम कर रहे हैं रोज़मर्रा का उसमें आपको मदद मिलेगी, आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। दूसरा फायदा है मॉनिटरी, अगर आप क्लर्क हैं तो 1550 रुपये पर मंथ आपको एक्स्ट्रा सैलरी मिलेगी, और ऑफिसर हैं तो प्रेजेंट स्केल से 2300 रुपये पर मंथ एक्स्ट्रा मिलेगी, और ये अमाउंट बढ़ता जाएगा जैसे जैसे DA लगता जाएगा, क्योंकि बेसिक में इंक्रीमेंट मिलना है। तो अगर हम इसका एनुअल देखें इम्पैक्ट, ऑफिसर को लगभग 30,000 रुपये साल का, और 30 ईयर की सर्विस हो तो आप देख लीजिए 30,000 × 30 कहाँ आंकड़ा पहुँच गया। तो इस तरीके से ये आपको मॉनिटरी बहुत गेन है, और जैसे जैसे आपको प्रमोशन होगी, एक इंक्रीमेंट आ गया है, तो वहाँ ये अमाउंट सब्सटेंशियल हो जाता है, बहुत आपको ज़्यादा इसमें फ़ायदा हो जाता है। तीसरा क्या है, प्रमोशन आपकी अर्ली होती है, काफ़ी बैंकों में जिन्होंने JIB CIB की है वो जल्दी एलिजिबल हो जाते हैं, जैसे आप स्टेट बैंक है वहाँ अगर आप नॉर्मल क्लर्क हैं तो 6 साल चाहिए आपको, CIB की हुई है 3 साल बाद एलिजिबल हो जाएंगे, JIB की है 4 साल बाद एलिजिबल हो जाएंगे। ऐसे अन्य बैंकों में भी CIB GIB कैंडिडेट्स की एलिजिबिलिटी फास्टर है। इसके अलावा यदि आप प्रमोशन एग्जाम के लिए जा रहे हैं, इंटरव्यू देने जा रहे हैं, वहाँ पर भी प्रेफरेंस मिलती है, क्योंकि एक तो आपकी नॉलेज अच्छी है, दूसरा आपने एक बैंकिंग का प्रोफेशनल कोर्स किया है तो आपको प्रेफरेंस मिलती है। तो आप इस जो कोर्स मैंने आपको सजेस्ट किया इसको ज्वाइन कर लीजिए, पढ़ना शुरू कर लीजिए और एडवांटेज ले लीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।